अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, NZ विजन लवर चैनल पे खुश आमदीद। कैसे हैं आप सब दोस्त? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। ले आज आपके लिए कमाल का जोड़ा लेके आए हैं। शौक करें जोड़े का माशाल्लाह से, कबूतरी का शौक करें माशाल्लाह से। चेक करें मादी, जितनी तारीफ करें मादी की कम है। लिहाज देखें मादी का माशाल्लाह से, चेक करें। नस्लें ख़त्म हो जाती हैं ऐसे जोड़े बनाते बनाते माशाल्लाह से। ऐसे थोड़ी बन जाता जोड़ा। टेल देखें मादी का, कैसी बन टेल है। ये देखें अंगूठा हटाया हुआ मैंने, चेक करें। आइस का शौक करें माशाल्लाह से मादी के, चेक करें आइस। चमकदार आँख माशाल्लाह से, क्लियर, बिल्कुल क्लियर आँख है, जर्रे में नज़र आ रहे हैं आँख के। पंजे देखें माशाल्लाह से मादी के। जोड़ हड्डी तो परफेक्ट है ही। कबूतरी देखने में भी माशाल्लाह से बहुत खूबसूरत मादी है। इसके मेल का भी मैं आपको शौक कराता हूँ। ये मेल लगाया इसके साथ, चेक करें मेल। मादी का वजूद आपने देखा ही देखा है, नर का भी वजूद देख लें आप, आपको खुद पता लग जाएगा कि वाकई में इन्होंने जोड़ा मेंटेन किया है कि नहीं किया। आइज़ देखें कबूतर की, मादी की भी आंखें आप देखी थी, अब नर की भी आँख देखें आप। और क्लोज कर दें, देखें नर की आँख देखें माशाल्लाह से खूबसूरत नर। लैज देखें, 10वीं कन्नी देखें कहाँ भाग रही, 9वीं कन्नी के नीचे। ये अब निकालूंगा तो पता लगेगा कि हाँ भाई 10वीं कन्नी है इसकी। चेक करें 9वीं 10वीं कन्नी का, देखें शौक करें। टेल देखें कबूतर का, पंजे देखें माशाल्लाह से कैसे खुश्क पंजे हैं बिल्कुल। नाखून देखें बिल्कुल ब्लैक हो रहे हैं। जोड़े का आपको छोड़ के शौक कराता हूँ। अगर किसी दोस्त को इनके बच्चे चाहिए तो वो भी मिल सकते हैं। देखें शौक करें। कमेंट में माशाल्लाह लाजमी कह दीजिएगा। मादी का खड़ा होना देखें, और जो दोस्त चैनल पे न्यू है प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा, ताकि इस तरह के और भी अच्छे वीडियो आपकी खिदमत में लेके हाजिर हो सकूं। दे इजाज़त, नेक्स्ट किसी अच्छे से वीडियो में अच्छे से जोड़े के साथ फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।